सर आप कहाँ से हैं? मैं उत्तराखंड देहरादून से हूँ जी। तुम देहरादून से, उत्तराखंड से? हाँ जी, देहरादून से आया हूँ। अच्छा, आपको हमने ट्रीटमेंट दिया, क्या हमारे ट्रीटमेंट से आप संतुष्ट हैं, खुश हैं? हाँ बिल्कुल, मेरे कमर का दर्द अब बिल्कुल ठीक है, कमर में दर्द नहीं है। अच्छा अच्छा मेरे पैर का दर्द अब ठीक है। अच्छा अच्छा। पहले मैं काफ़ी टाइम तक बहुत दिक्कत में रहा और 10-12 साल से मैं इसमें दिक्कत में हूँ। 10-12 साल से थे? 10-12 साल से, और डॉक्टर ने मुझे ऑपरेशन बता रखा है। जी जी जी। और फिर मैं एक हमारे साथी हैं, उन्होंने वो बाहर विदेश में रहते हैं, वहाँ से उन्होंने वीडियो देख करके मुझे बताया। अच्छा, विदेश से? हाँ जी। क्या आप जो है वहाँ शेरवानी जी के पास अलीगढ़ जाइए जी, तो उन्होंने भेजा है मुझे, तो तब मैं आया हूँ। अच्छा, तो लेकिन हाँ, अब काफ़ी मैं बहुत आराम महसूस कर रहा बहुत हूँ। खुश हैं आप? मैं बहुत अच्छा, आराम जी। अच्छा, बहुत। आपकी उम्र एज पूछ सकता हूँ? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, मेरी 53। 53? हाँ जी। तो आप देखिए, उठ के बैठ के कूद के देखिए। हाँ, मैं अब तो उठने बैठने में चल। और चलने में, देखो, हाँ। पहले मैं झुक नहीं सकता था, अब मैं बिल्कुल ये लगा सकता हूँ अंगूठे से, ये बैठने में। पहले मैं बैठ नहीं सकता था, अच्छा अच्छा। और अब मैं उठना बैठना चलने में कोई दिक्कत नहीं थी। पहले मुझे ऐसे चलना पड़ता था, कुछ ऐसे हो जाता था, मेरी दिक्कत होती थी बहुत कमर का, ये पैर का। और अब कोई दर्द होता है? अब जो नहीं, पैर में और यहाँ दर्द नहीं है मेरे। नहीं है नहीं, अब दर्द नहीं है। कितनी सीटिंग ले ली होंगी आपने? नहीं, उसमें शोल्डरों में भी, सुनो, और शोल्डर नहीं, शोल्डरों में भी दर्द है नहीं, आपके? नहीं जी। तो ये बताइए, आप तो देखिए, मैं समझता हूँ हम तो समझदार ही होंगे जी। ऐसा नहीं है ना, समझदार हो, हमसे समझदार हैं, क्योंकि आपने भी एक परिवार चलाया पूरा। जी। तो ये बताइए, आप जैसे उम्र दराज या आपसे उम्र ज़्यादा है या आपसे छोटे बड़े, उन्हें क्या मैसेज देंगे आप? मतलब अगर थोड़ी दिक्कत हो तो जल्दी कर लेना चाहिए। मैं भी सोचता हूँ कि मैं लेट हो गया आने में। जी जी, अच्छा अच्छा। मैं जब डॉक्टरों के यहाँ भर्ती था, मुझे तुरंत यहाँ आना चाहिए था, हाँ, लेकिन ऐसा जब मुझे जानकारी नहीं थी। नहीं, तो इसमें विश्वास भी तो नहीं हो हाँ पाता। जी। विश्वास कैसे करें? वो हाँ विश्वास जी। तुम जगाओ। वो तो उन्होंने हमारे जानने वालों ने हमें बताया, तब मैं यहाँ पहुँचा हूँ, और मैं इस टाइम बिल्कुल फिट हूँ। ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं जी, अब फिलहाल मुझे नहीं लगती कि मुझे ऑपरेशन की जरूरत होगी, और मैं बहुत अभी बिल्कुल अब तक खूब खेले कूदे, वजन उठाए, दौड़े, भागे, एक्सरसाइज करें। पहले डॉक्टर कहते थे जी झुकना नहीं है, बैठना नहीं है, वजन नहीं उठाना, और अब ये डॉक्टर साहब कहते हैं कि जो मर्जी हो वो करिए आप। पहले नहीं करते थे इस बीमारी से? नहीं जी, पहले मैं सीढ़ी नहीं चढ़ता था। नहीं, पहले इस बीमारी से पहले तो सब हाँ, करते थे। सब करता था। तो ऐसी सब कराओ। हाँ, शरीर तो तुम्हारा ही है। पर डॉक्टरों ने तो अच्छा, उन्होंने थोड़ा मना सा कर ये दिया। बताएं, डॉक्टर साहब ने एक चीज़ पूछी थी कि जो लोग, ऐसा होता है जैसे 1, 2, 3 सीटिंग में अगर सही ना हो, जैसे आपने भी सीटिंग ली है। हाँ, मैं पहले सीटिंग ली, कम मतलब 60-70% मुझे आराम आया। 1 महीना पहले आया था मैं, हाँ, तो 1 महीना बाद में फिर आया जी, हूँ। जी। अभी मैंने 3 सीटिंग ली हैं और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बिल्कुल ठीक है। हाँ तो जी। आप उनसे यूँ कहें कि मायूस ना हो, जैसे आपको अगर चाहते कि सीटिंग की जरूरत पड़ती है तो हम देते हैं। जी जी, हाँ, वो कोई दिक्कत नहीं हुई। इन्होंने ये कहा कि जय बार भी जरूरत हो उतनी बार आप आइए। अच्छा, जब भी कोई दिक्कत हो ये बताइए, आइए। जैसे आपने पेमेंट जमा कर दिया, जी। क्या ये ऐसा लगा कि हमने आपको मतलब ट्रीटमेंट देने में कोई ना, फर्क समझा हो? वो नहीं कि जैसे पैसा जमा कर दिया, आपने कहा कि जब भी जरूरत हो तभी आइए, और आने के बाद में जब नंबर आता है तब आप देखते हैं, ट्रीटमेंट दिया जाता है। देखो, जैसा ऐसा होता है कि जैसे कि आप आए, पहले आप हमारे पहले से पेशेंट चले, जो लोग ज्यादा दिक्कत होती है उन्हें पहले देख लेते हैं। हाँ, वो तो और अगर आप जल्दी में, सुनो, आप जल्दी में तो आपको भी देंगे। अगर मान ली मुझे ट्रेन है तो मैं बताया कि जी ट्रेन आ रही है, मेरा टाइम है, तो आप पहला नंबर मेरा लेते हैं, वो तो हो जाता है उसमें। तो अभी जो नेपाली लड़का आया था, सभी ने कहा जी पहले इसको ले लो, उसको ज़्यादा दिक्कत थी। हाँ, सभी लोगों ने कहा जी। हम सबका समझते हैं। हाँ, तो ऐसा बिल्कुल। कुछ नहीं है कि जैसे बहुत से बिल्कुल। लोग वो कहते हैं कि आप नंबर नहीं और लगाते। नहीं, और नहीं, सुनो, नहीं। और हमारे लिए रोज आज हैं आप। ऐसा जी। नहीं है कि आपको हमने जी, पहले जी। ट्रीटमेंट दे दिया कि ना जी हम नहीं देंगे, अब तक नहीं, हमें नहीं। पूरा होगा। मैं ऐसा कुछ नहीं है। मैं चौथी ट्रीटमेंट लिया है, जब तक संतुष्ट अब नहीं भी होगे। आकर के मुझे, हम्म। और पहले लेकर के गया हूँ मैं 1 महीना पहले, तो किस तरह कोई दिक्कत नहीं आया। पर्चा दिया, नंबर लगाया, कोई हमारे अंदर चेंजेस नहीं, वो कुछ नहीं। ट्रीटमेंट जो पहले चलता था वही, कोई तरह किस तरह कोई दिक्कत देखिए, नहीं। होना भी ये चाहिए। आप संतुष्ट हाँ, होंगे तो हाँ, और भी हाँ, दूसरे होंगे, नहीं हाँ, होंगे तो आप भी बिल्कुल। नहीं होंगे। किस ठीक तरह है, आप कोई- ऐसे ही खुश रहें, और मैं तो और खुश उनको- रहें, और जिन- दुआ में याद रखें। जिन लोगों ने मुझे भेजा था, हाँ, मैं तो उनका भी धन्यवाद बहुत करता हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ भेजा। वो वीडियो और भेजना। वो बाहर रहते हैं, विदेश रहते हैं, वहाँ से उन्होंने मुझे ये किया कि आप वहाँ जाइए, शेरवानी जी के पास अलीगढ़ पहुँचिए। ऐसे ही मैं चाहता हूँ कि मेरे पेशेंट जो भी हैं सारे हाँ, ऐसे हंसते रहे आपकी जी। तरह, और ऐसे खिलखिलाते बाहर रहे। विदेश से उनका वो करके भेजा। बहुत अच्छा, वो भी एक तुम्हारे लिए बहुत हाँ, ये मुझे पहला हो जाता तो मुझे एक फरिश्ते और एक देवता हाँ, समझ लो उन्हें तुम। आप कहाँ से हैं? मैं उत्तराखंड देहरादून से हूँ जी। देहरादून से। आपने हमारे पास 3 या 4 सेटिंग ली है। हाँ, 4 सीटिंग लिए भी मैंने। क्या रिजल्ट आया, बताइए मैं जरा मुझे। बहुत बढ़िया, मैं हर तरह से चलने में फिरने में मुझे किस तरह की कोई दिक्कत नहीं है।
और मैं अब मैं बैठ जाता हूँ अच्छा अच्छा। और और उठ जाता हूँ किस तरह से और? और किस तरह से, और मैं ये कर लेता हूँ। सीढ़ी चढ़ते हो? पहले अब मैं सीढ़ी भी चढ़ता हूँ। ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं, अब जरूरत नहीं है छह मुझे। साल से थे? और मैं करीब 10 से 12 साल पहले मुझे दिक्कत हुई थी, और मेरे वहाँ देहरादून में डॉक्टर ने ऑपरेशन बोला मेरा। अब ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं जी, अब जरूरत नहीं है मुझे। सब काम करिएगा, एकदम बिल्कुल सही है। बेहतरीन रहेंगे। बिल्कुल। और कोई तरीके। जिसने आपको भेजा था, अभी मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। कहाँ से भेजा था? कहाँ से भेजा था? वो वहाँ रहते हैं, ये चाइना रहते हैं, और वो चाइना और अमेरिका बार बार रहते हैं। तो उन्होंने मुझे कंसल्ट करके कि आप वहाँ शेरवानी जी के पास जाइए, उन्होंने भेजा है मुझे। अच्छा नरेश जी ने। ठीक है, ठीक है। नरेश जी का बहुत बहुत धन्यवाद। जी, उन्होंने ऐसे मुझे रहिए भेजा। आप, और बिल्कुल बेहतरीन रहेंगे आप, ठीक है। हाँ जी, ठीक है जी, धन्यवाद जी।